दोस्तों, इस लड़के के दिमाग में एक शैतानी आइडिया आता है। ये लड़का सोचता है क्यों ना माचिस की तिलियों की रॉकेट बनाई जाए। दोस्तों, ये लड़का अपने घर से खूब सारी माचिस की तिलियां इकट्ठा करता है और 2 घंटे कड़ी मेहनत करने के बाद एक रॉकेट बनाकर तैयार कर देता है। दोस्तों, जैसे ही ये रॉकेट जलती है, इस लड़के के साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देखकर आप लोग हैरान हो जाओगे। लेकिन उसे देखने से पहले बड़े बड़े सेलिब्रिटी को तो हर कोई लाइक सब्सक्राइब कर देते हैं, लेकिन आज देखता हूं अपनी मम्मी के लिए कौन कौन वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में ये वाला इमोजी सेंड करता है। अगर आप इस वीडियो को लाइक नहीं करते और चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो मैं समझ जाऊंगा आप अपनी मम्मी से प्यार नहीं करते।